ठळक घडामोडी पाहण्यासाठी सबस्क्राईब करा आपल्या यू टी व्ही मराठी वृत्तवाहिनीला बेल आयकॉन दाबा आणि पहा आमचे व्हिडिओ सर्वात आधी आपल्या मोबाईल स्क्रीनवर आगामी विधानसभा निवडणुकीच्या पार्श्वभूमीवर उल्हासनगर विधानसभेत कलानी कुटुंबाने मोर्चे बांधणीला सुरुवात केली उल्हासनगर मारळ वर आंबा गावातील अनेक पक्षांच्या कार्यकर्त्यांनी टीम ओमी कलानी या संघटनेत प्रवेश केलाय त्यामुळे ओमी कलानी यांची ताकद वाढली यात भरत गंगोत्री यांचे विश्वासू अनिल बंगाळे यांनी देखील ओमिकलानी यांच्या संघटनेत असंख्य कार्यकर्त्यांसोबत प्रवेश केला आहे आम्हाला सन्मानाची वागणूक भेटत नव्हती आणि आमच्या लोकांना विश्वासात घेतलं जात नव्हतं आणि फक्त आम्ही फक्त झेंडे घ्यायचे आणि फक्त हुर्रे करायचे आणि मी व माझ्या सर्व सहकार्यांनी उल्हासनगरच्या स्थानिक पातळीसाठी कालानी परिवार ज्या उल्हासनगरला आपलं शहर न समजता उल्हासनगर शहराला आपलं परिवार समजतं आणि सर्व जाती धर्माच्या लोकाला न्याय देत कलानी परिवार याच्यावर आम्ही कलानी मध्ये जाहीर प्रवेश केलं मुद्दे काहीच नाही आम्हाला सन्मानाची वागणूक नव्हती आम्हाला रिस्पेक्ट नव्हता आणि कुठल्याच गोष्टीमध्ये स्वागत घेत नव्हते त्याचं कारण असं आहे की राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्षाच्या आम्ही लेटर पॅडवरती त्यांना लिखित सुरुवात दिला की दलित आणि दलित वस्ती की जिथे जिथे नागरिक सुविधा आहेत आणि दोन हजार सतरा मी माझी घरवाली पण होते पक्षातर्फे तर उद्या आम्ही लोकांसमोर कसं जायचं तर कसं होतं पंचवीस करोड जे आधीच दादाने दिले दादाचं जेवढं कौतुक करावं तेवढं कमी आहे मग उल्हासनगर शहरासाठी किंवा कार्यकर्त्यासाठी आम्ही काही किंवा आम्हाला पोटासाठी मागत नाही नागरिक स्वतःसाठी मागतो तिथे आम्हाला कुठंच विश्वासात घेतला जातो त्याच्यामुळे आम्ही हा पर्याय शोधला उल्हासनगरला सर्व परिवारला आणि जाती धर्माला न्याय देणार एकच कलानी परिवार आहे आणि मला विश्वास आहे सव्वीस करोड रुपये आणले विकास झालाय का मग तुम्ही तुमच्या माध्यमातून बघणार माझी मी सांगितले ना

और घाट में केन्द्र नगर में जहां पर पचास लाख रुपए, पचास लाख रुपए में से आमदान पंद्रह लाख रुपए बैच के लिए सिर्फ बैठने के लिए दिए के लिए इसका मतलब लाखों की तादाद में हमारे अंतर भारतीय समाज दस आर कर रखते हैं पचास लाख रुपए में कभी भवन बनेगा क्या ज्योति कलानी ने बनाया है सिंधु भवन आते पर डिजिटल माध्यम से, पर थिएटर है, सांस्कृतिक कार्यक्रम लेने के लिए जगह है उल्लासनगर के समाजों के कार्यक्रम पर हो है सकते हैं। सिंधु भवन के तर्फ पर उत्तर भारतीय भवन देने का वायदा हमें जी कर रहे हैं। वैसे तीन दीन की इमारत होनी चाहिए वहां पर थिएटर होना चाहिए मैं चाहूंगा कि वहां पर सांस्कृतिक कार्यक्रम के माध्यम से उत्तर भारतीय समाज को बढ़ावा देने के लिए उनके रहना चाहिए उत्तर प्रवेश की फिल्म यहाँ पर लड़नी चाहिए वो सब ऐसा डिजिटल माध्यम से काम करने का काम यहाँ पर अभी कलाजी जी करेंगे देखिए सबसे पहले तो मैं धन्यवाद बोलूंगा जिन लोगों ने आज पक्ष प्रवेश किया है टीओके में आ, हमारे एनसीपी शरद पवार पर, साहब के पार्टी के ऊपर उन्होंने अपना विश्वास जताया है उसके लिए मैं सबसे पहले उनको धन्यवाद बोलना चाहूंगा और यही आशा करूंगा कि जिस जोश में आज उन्होंने प्रवेश किया है इलेक्शन के दिन भी यही जोश दिखाकर हमारे पक्ष में वोटिंग करवाएंगे कहा मिलाकर कितनी कार्यकर्ता देखिये आज का जो मीटिंग था वो महाराज वरब काम्बा एक पैनल नंबर एक पैनल नंबर दो पैनल नंबर तीन और चार का आज का मीटिंग रखा गया था तो आज जितने भी आपको चेहरे दिखे थे सब यही एक बेल्ट के चेहरे थे और आ, काफी सारे लोगों ने प्रवेश किया है इस बीच एक महत्वपूर्ण चेहरा भी भी आपके आपके का दिख रहा है पार्टी में माजी नगर रेखा ठाकुर जी ने यहाँ पर मीटिंग में समक्ष आए हैं क्या है आपकी पार्टी में प्रवेश किया है देखिए रेखा मैडम को आने में लेट हुआ आज कहा ट्रैफिक आजकल शहर में ट्रैफिक की काफी समस्या है रोड कुछ ज्यादा ही अच्छे बन गए हैं आजकल शहर के तो रेखा मैडम पहले भी हमारे साथ ही थे ऐसे कोई बात नहीं है कि आज हमारे साथ में दिख रहे हैं और इन्होंने इन्होंने अभी ये मन बनाया है कि हमारे साथ कंधे से कंधा मिलाकर काम करेंगे विकास के कामों को लेकर शहर की जनता कलानी परिवार पर किस प्रकार से भरोसा करेगी किस प्रकार से विश्वास जताएगी देखो हमको कुछ प्रूव करने की जरूरत नहीं है मेरे पिता पप्पू कलानी ने ऑलरेडी लोगों के सामने प्रूव हुए हैं वो और जो रोड उनके टाइम पे बने हैं आज उनके आमदर्ट नहीं होते हुए भी इतने साल हुए हैं कोई भी ऐसा नया रोड कोई है, कोई बना नहीं है। जो बनता है वो इतना करप्शन होता है कि आप पुराने सीमेंट रोड देखो और आप आज के सीमेंट कॉन्क्रीट रोड देखो आपको पब्लिक को जमीन आसमान का फर्क पड़ेगा देखिए बाकी कुछ नगर भी आपके संपर्क में है ऐसा हमें पता चला है जी हाँ काफी नगर सेवक है वो आने वाले समय में आ, हमारे साथ दिखेंगे और ऑपोजिशन पार्टी के मैक्सिमम नगर सेवक रहेंगे वो देखिए उत्तर भारतीय भवन का जो लॉलीपॉप आजकल सभी पार्टीज दे रहे हैं और हम लोग कला नहीं है जो कमिटमेंट करेंगे वो हम पूरा करेंगे शहर के प्रति हमने हमारे मैनिफेस्टो में लिया है उत्तर भारतीय भवन तो हम जरूर बनाएंगे भाजपा हो भाजपा मुक्त उल्हासनगर ठडक करोडी पाहण्यासाठी सब्सक्राइब करा आपल्या युटीव्ही मराठी वृत्तवाहिनीला बेल आयकॉन दाबा आणि पहा आमचे व्हिडिओ सर्वात आधी आपल्या मोबाईल स्क्रीन